दोस्तों देख सकते हैं आज हम पुनौरा धाम सीतामढ़ी में पहुंच चुके हुए हैं। दोस्तों माँ सीता का दर्शन हम आपको कराएंगे और यहाँ का कुंड का भी दर्शन कराएंगे। दोस्तों देख सकते हैं और ये सीता कुंड है दोस्तों, इसी में माँ सीता का जन्म हुआ था। चलिए हम आपको पानी का भी दर्शन कराते हैं। दोस्तों वीडियो अच्छा लगे तो लाइक शेयर कमेंट जरूर कीजिएगा दोस्तों, दबा के कीजिएगा। चलिए दोस्तों हम आपको पानी का दर्शन कराते हैं। और ये पानी रहा दोस्तों, यहाँ का पानी बहुत ही साफ है, देख सकते हैं। और ये कुंड का दृश्य भी बहुत ही सुंदर है दोस्तों, सामने में देख सकते हैं मंदिर भी है। और भी हम आपको अच्छे चीज़ दिखाएंगे। और ये मेरा दोस्त है, देख सकते हैं, इनका नाम हीरा है। इनको भी सपोर्ट आप लोग जरूर कीजिएगा। देखिए और यहाँ का पेड़ पौधे भी दोस्तों बहुत ही ज़्यादा खुशहाल है।